एक आदमी के 104 डिग्री बुखार और दोस्त ने आके बोला चल दौड़ने चलते हैं। वो कहता हिल भी नहीं सकता। अरे नहीं दौड़ेंगे दौड़ेंगे। नहीं हिल भी नहीं सकता, मैं हिल भी नहीं सकता। तुझे दौड़ना होगा। मैं हिल भी नहीं सकता। और उसने लगाया बुलडॉग कुत्ता पीछे जो कह रहा था मैं दौड़ नहीं सकता। अब वो रुक नहीं सकता। ऐसा दौड़ा ऐसा दौड़ा। अब मैं आपसे पूछता हूं जो हिल भी नहीं सकता था वो कैसे दौड़ा, वो क्यों दौड़ा? उसका सीधा सा कारण झलक रहा है। उसको पता था ये बुखार तो आज नहीं कल ठीक हो जाएगी, लेकिन ये जो 8 इंच का खड्डा करके जाएगा, साले भाग अर्जुन भाग, तुझे भागना ही होगा और कोई दूसरा उपाय नहीं है, तुझे भागना ही होगा। जिंदगी ऐसी है, जिंदगी ऐसी है, जिनके पीछे कर्जे का कुत्ता लगा हुआ है वो दौड़ेंगे।